2 दिनों से लगातार बारिश के कारण आसपास सारे नदी तालाब फुल। पिछले 2 दिनों से लगातार बारिश से मांडलगढ़ के आसपास सारे नदी तालाब फुल हुए। मांडलगढ़ के गोटा माताजी के डैम की चल दी चादर। मांडलगढ़ सराना के बीच की नदी पर 2 फुट पानी के बहाव से आने जाने वालों की हुई समस्या। सभी इलाकों में छोटे मोटे सभी तरह के बांधों में पानी की आवक अच्छी रही। मांडलगढ़ से संवाददाता जावेद अख्तर खान की रिपोर्ट। अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो।